चलो आज बनाते हैं एकदम टेस्टी सा चिकन फ्राई। तो उसके लिए हम चिकन के पीसेस में ऐड करेंगे अदरक लहसुन की पेस्ट, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, फिर ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर और फूड कलर डालना ऑप्शनल है। फिर ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक, 1 चम्मच दही, 1 चम्मच ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर, 1 चम्मच मैदा और 1 अंडे को फोड़ के ऐड कर देंगे। फिर हम इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हम कवर करके मैरिनेशन के लिए रख देंगे 1 घंटे के लिए। देन हम चिकन को फ्राई करेंगे मीडियम हॉट ऑयल में अच्छा सा सुनहरा कलर आने तक। 12 से 15 मिनट का समय लग जाएगा चिकन को फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पर हमारा टेस्टी सा चिकन फ्राई बनकर तैयार है। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।